जय श्री राम दोस्तों। आइए, एक मोबाइल आया आज Vivo Y12। इसका चार्जिंग जैक चेंज करते हैं और आपको दिखाते हैं कैसे चेंज करते हैं। पहले इसके ढक्कन को ओपन कर लेंगे। दोस्तों, ढक्कन ओपन करने से पहले सिम ट्रे निकाल लेनी चाहिए, वरना सिम ट्रे टूट जाती है। ये फ़ोन पहली बार खुलेगा। फ़ोन बहुत टाइट खुला है, इसने हमारा नाखून भी तोड़ दिया। अब इसके फिंगरप्रिंट को हटा लेंगे। इसका फिंगरप्रिंट निकाल लिया हमने। अब इसके चार्जिंग पत्ते को निकालते हैं। हमने इसके सारे पेंच निकाल लिए और अब इसका पुराने वाला पत्ता निकाल कर उसमें से जैक निकालेंगे और नया जैक लगाएंगे। देखो दोस्तों, पत्ता ओरिजिनल है। अब हम इसके जैक को निकालेंगे। दोस्तों, SMD की हीट को 300 पे रखना चाहिए और एयर 2 पर रखो। चार्जिंग पॉइंट ख़राब नहीं होते और जैक बहुत आराम से निकल जाता है। दोस्तों, गन का हत्था जो होता है वो एक जगह स्थिर नहीं रखना चाहिए। ये देखो, हमारा जैक इजीली रिमूव हो चुका है। ये ब्लैक पेस्टिंग जैक लगा हुआ होता है ओरिजिनल में। इसको आराम से उतार लेंगे। आयरन की मदद से उतारेंगे इसको। ये प्रिंट बिल्कुल साफ़ हो जाएंगे और फिर इसमें दिखाते हैं आपको नया जैक लगाते हैं। इसके प्रिंट हमने बिल्कुल साफ कर लिए। अब हम इसमें नया जैक लगाएंगे। दोस्तों, आयरन से काम करते समय आयरन को अच्छे से गर्म कर लेना चाहिए। जितना अच्छा गर्म आयरन होगा उतना ही अच्छा काम होगा। आयरन अगर कम गर्म होगा तो प्रिंट फटने का खतरा रहता है और ज़्यादातर टेक्नीशियन प्रिंट उखाड़ देते हैं। उसका यही कारण होता है कि आयरन अच्छे से गर्म नहीं हो पाता। आयरन को बिल्कुल अच्छे से गर्म कर लेना चाहिए पहले, उसके बाद वर्क करना चाहिए। पहले हम इसकी पकड़ को मजबूत करेंगे और बाद में फिर इसके कनेक्शन करेंगे। दोस्तों, जैक SMD से भी लग जाता है, लेकिन हम आयरन के थ्रू लगाएंगे। अब हम इसके प्रिंट को लगाएंगे, कनेक्शन करेंगे इसके।
दोस्तों पेस्ट डब्बे वाला यूज करना चाहिए। लिक्विड पेस्ट से कभी कभी 1-2 दिन बाद चार्जिंग की दिक्कत आ जाती है, इसलिए सोल्डिंग में, डिस्प्ले की सोल्डिंग हो या जैक की सोल्डिंग हो, उसमें डब्बे वाला पेस्ट यूज करना चाहिए। सोल्डर अच्छी कंपनी का होना चाहिए, वरना अच्छे से पकड़ नहीं कर पाता। जैक हमारा कंप्लीट हो चुका है। अब हम फ़ोन को पैक करते हैं और आपको चेक करके दिखाएंगे कि हमारा जैक वर्क करता है या नहीं। तो ये जैक 100% वर्क करेगा। लगाने के बाद एक बार चेक कर लेना चाहिए। दोस्तों मैं चेक इसलिए नहीं करता क्योंकि मुझे काफ़ी समय हो गया, मुझे एक्सपीरियंस अच्छा है। तो 100% जैक चलता ही चलता है। लेकिन अगर कोई नया टेक्नीशियन है तो एक बार जैक लगाने के बाद पैक करने से पहले इसको चेक कर लेना चाहिए, चल रहा है या नहीं चल रहा है। लेकिन हमारा जैक 100% चलेगा, क्योंकि मुझे काफ़ी समय हो गया ये इसी लाइन में। हम इसके ढक्कन को लगाएंगे। फिंगरप्रिंट लगाने के बाद इसको पैक करते हैं। दोस्तों सेट अगर ऑन है और ऑन सेट को हम खोलते हैं तो उसको पैक करने के बाद एक बार रीस्टार्ट करना चाहिए, वरना फिंगरप्रिंट काम नहीं करेगा। और ध्यान रखें हमेशा, वैसे कोशिश ये करें कि फ़ोन को ऑफ़ करके ही उस पर काम करें। अगर हम फिंगरप्रिंट निकाल के दोबारा लगाते हैं और सेट को रीस्टार्ट नहीं करते तो फिंगरप्रिंट वर्क नहीं करता है।